अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम यूरो 2 गाड़ी पे वीडियो बना रहे हैं स्टार्ट ना होने के। ये गाड़ी हमारे पास आई है, ये स्टार्ट नहीं हो रही। अब हमने चेक करना है कि इसको क्या प्रॉब्लम है और कैसे चेक करना है गाड़ी स्टार्ट ना होती है और क्या क्या चीज़ें चेक करनी पड़ती हैं। उसके लिए आपके पास क्या चीज़, सबसे मेन चीज़ ये टेस्टर होना बहुत ज़रूरी है, ये टेस्टर। तो इसके लिए हम आपको बताते हैं चेक क्या क्या करना है और कैसे चेक करना है। सबसे पहले आपने इसका करंट चेक करना है, ये वाला। अगर ये आ रहा हो तो सब ठीक है, अगर ये नहीं आ रहा तो फिर अगली प्रॉब्लम है। ये आपने कैसे चेक करना है, ये ऐसे चेक करना है। ये देखें आप, चलो मारे, ये देखिए इसमें करंट आ रहा है, ठीक है, इसमें करंट आ रहा है, ये फिर ठीक है, बस ठीक है, बस ठीक है, इसमें करंट आ रहा है। ये इसका मतलब ये करंट की प्रॉब्लम नहीं है, इसमें करंट बिल्कुल ठीक आ रहा है। अभी उसके बाद हमने चेक करना है पेट्रोल। इसका पेट्रोल चेक करने का क्या तरीका है, आपके पास एक प्लास होना बहुत लाजमी है। आप इस साइड पे आके ये दिखा सकते हैं। अगर ये वाला पाइप है इसका मेन फ्यूल वाला, ये फ्यूल वाला पाइप है, मोटे वाला पाइप जो है ये फ्यूल वाला है, और ये वापसी वाला आपने ये चेक करना है। इसका ये क्लिप उतारना है, ये वाला क्लिप एक छोटा सा ये लगा हुआ है, ये वाला क्लिप उतारना है। ये क्लिप ऐसे उतारने के बाद ये उतर गया। ये उतारने के बाद आपने ये वाला पाइप नीचे उतारना है। ये वाले पाइप को आप प्लास से इस तरह थोड़ा घुमा के उतारेंगे तभी ये उतरेगा, वैसे ये उतरेगा नहीं। तो ये उतर गया पाइप, ये देखें। ये आप स्विच ऑन करें, आने हल्का सा चलो मारे, फिर मारे। ये देखें ये इसमें पेट्रोल नहीं आ रहा, बस ये देखिए इसमें पेट्रोल नहीं आया स्लो मारने से और स्विच ऑन करने से। इसका मतलब है इसके फ्यूल पंप में प्रॉब्लम है। और जब फ्यूल पंप में प्रॉब्लम है, यही दो प्रॉब्लम होती है मेन जो स्टार्ट ना होने की। आपने यहाँ पे चेक करना, अगर फ्यूल नहीं आ रहा तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। अब हम आपको ये प्रॉब्लम दूर करके भी बताएंगे कि कैसे दूर करनी है और फ्यूल पंप कैसे चेक करना है। तो हमारे साथ रहिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें। हम आपको इसके आगे का तरीका बताते हैं कि आपने पेट्रोल आगे कैसे लेके आना है। ये आप देख लें, इसके आपने फ्यूल पंप कहाँ से चेक करना और कैसे चेक करना है। इसकी पीछे वाली ये सीट उतारनी है, और सीट कैसे उतारनी है, आपने यहाँ से आगे से पकड़ के उतार सकते हैं। आप इसको उतारना कोई मुश्किल नहीं है, या आप खुद भी उतार सकते हैं। यहाँ से आपने सीट निकाल लेनी है। जी हाँ दोस्तों, ये देखें अभी सीट उतर गई है। अब यहाँ से देख सकते हैं ये आ रही हैं वायर, ये आगे से फ्यूल पंप की वायर आ रही हैं। अब हमने इसमें करंट चेक करना है। क्या चेक करना है, हमने इसमें करंट चेक करना है। अब करंट कैसे चेक करना है, हमने ये दो जो फ्यूल वाली तारें हैं ये, इनमें करंट चेक करना है। अब हमने करंट कैसे चेक करना है, इसमें यहाँ से उतारनी है आपने, यहाँ से ये वाला ग्रिप निकाल के, क्योंकि कोई चीज़ डाल के आपको ये ग्रिप निकालना पड़ेगा। इस तरह ये ग्रिप आसानी से नहीं निकलता ऐसे। तो ये हमने ये निकाल लिया है इसका ग्रिप। अब हमने इसमें करंट चेक करना है। करंट आप दो तरीक़ों से चेक कर सकते हैं। एक तो आपके पास ये टेस्टर होना बहुत ज़रूरी है। टेस्टर आप किसी भी स्पेयर पार्ट की दुकान से ले सकते हैं। हमें इसके लिए एक अर्थ चाहिए। अर्थ अगर ना भी हो तो हमने पहले कैसे चेक करना है, ये देखें, ये एक इसके ये जो चिमटी के ये दांत बंधे हुए हैं, ये वाले दांत आपने यहाँ लगाने हैं। इसमें ऐसे लगा के आपने ऊपर से दबाना है इसको। जैसे ही हम इसको दबाएंगे तो कोई अंदर के इसको अर्थ ले लेगी यहाँ से। तो जान करें मारे, स्लो मारे हल्का सा। ये देखें इसमें करंट आ रहा है, बस ये देखें इसमें ये बल्ब जल गया है। इसका मतलब फ्यूल पंप में करंट आ रहा है आगे से, तो फ्यूल पंप काम नहीं कर रहा। अब इसके लिए इसकी टैंकी नीचे उतारनी पड़ेगी। अब टैंकी कैसे नीचे उतारनी है और उसको कैसे चेक करना है, ये हम आपको आगे चल के बताते हैं। तो हमारे साथ रहिएगा वीडियो। जी दोस्तों, हमें वीडियो बीच में रोकनी पड़ी क्योंकि अब हम दूसरी वीडियो के साथ जोड़नी पड़ेगी।
तो टैंकी उतारने के लिए आपके पास क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए? 12 नंबर चाबी, 12 नंबर घोटी, 10 नंबर की राड, एक पेचकस सीधा और एक चोरो। और टैंकी के कितनी चीज़ें आपने खोलनी है ये भी हम आपको दिखाते हैं। ये ऊपर आप देखें ये पाइप लगे हुए हैं, ये पाइप आपने उतारने हैं, ये वाला है, ये क्लिप उतार के ये एक उतारना है और दूसरा ये वाला उतारना है, ये दो आपने उतारने हैं। उसके बाद टैंकी उतरेगी, ठीक है। अब टैंकी के कितने बोर्ड लगे हुए हैं ये हम आपको दिखाते हैं आगे। ये देखें ये बोर्ड लगे हुए हैं दो, ये वाला है खोलना है आपने, ये खोल के तो ये वाले पाइप भी उतारने हैं और ये वाले, तो ये पीछे दो बोर्ड लगे हुए होंगे। ये यहाँ पे आप ठीक से दिखा नहीं पा रहा मैं, ये यहाँ पे दो बोर्ड लगे हुए होंगे नीचे, आपने खोल देने, खोल के आपने टैंकी नीचे उतारनी है। तो उसके बाद हम आपको दिखाएंगे कि आगे फ्यूल पंप आपने कैसे खोल के बाहर निकालना है। ये देख रहे हैं आप पाइप पेट्रोल के निकालना है। उसके बाद हम आपको आगे टैंकी के बारे में बताएंगे, फ्यूल पंप कैसे निकालना है आपने। ये देख सकते हैं आप पाइप। तो चलें दोस्तों, ये देखें टैंकी नीचे आ गई, हम अब इसको खोल रहे हैं, आपको दिखाते हैं इसका फ्यूल पंप। इसके लिए आपके पास ये उतारने हैं पाइप आपने एक, और एक ये उतारना है। इसका फ्यूल पंप आपको दिखाते हैं। और ये क्लिप उतार के आपने करना क्या है ये देखें, इसको थोड़ा ऐसे हिलाना है, इसको भी हिलाना है, तो निकालना ऐसे आपने इसको। और दूसरा ये वाला उतारना है, ये उतर गया। और उसके बाद आपने इसके ये वाले पेज खोल लिए। ये सुजुकी मेरान यूरो है, 14 मॉडल है। ये काम आप सिर्फ 2012 के ऊपर कर सकते हैं, 2012 के नीचे इसका फ्यूल पंप इसमें नहीं आता। 12 से ऊपर जो गाड़ी हैं उनका फ्यूल पंप इस तरह आता है, तो जो 12 के नीचे हैं उनका फ्यूल पंप इंजन के साथ होता है। आपने इसको खोलना है, ये भी खुल गया, ये भी खुल गया। ये देखें जी, ये आ गया इसका फ्यूल पंप बाहर जी, ये आप दिखा सकते हैं जी, बिल्कुल ये फ्यूल पंप लगा हुआ है इसमें। अभी हम आपको मज़े की बात बताएं ये कि ये जो फ्यूल पंप इसमें लगा हुआ है, इसमें टोयोटा गाड़ियों में जो फ्यूल पंप आता है वही इसमें भी लग सकता है। ये वाला फ्यूल पंप GLI XLI किसी गाड़ी में भी आप फिट कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। यही फ्यूल पंप सब गाड़ियों में लगता है, तकरीबन लग सकता है, कोई ख़राब हो जाए। तो अब हम इसको चेंज करेंगे। तो इसको निकालना कैसे है आपने, ये नीचे इसका एक लगा हुआ है पेज, ये आपने खोलना है, ये खोल लिया और आराम से इसको निकाल के साइड में रख देना है। उसके बाद आपने ये वाला ग्रिप यहाँ से निकालना है, ये ग्रिप निकाल दिया आपने। ग्रिप निकालने के बाद यहाँ से आपने इसका क्लिप उतार के पीछे कर देना है, पीछे करके बिल्कुल आराम से ये बाहर आ गया। जिसके साथ आपने नियो फ्यूल पंप लगा के चेक करेंगे, ये हमने उतार दिया। अब इसके लिए हम नियो पंप लेके आएंगे, फिर हम आपको इसको वापस लगा के भी दिखाएंगे। आपने दूसरा फ्यूल पंप लगाना हो तो ये उतारना पड़ेगा, ये छोटा सा क्लिप उतार लें पेचकस के साथ, इसको भी बाहर निकाल लें। इसको ऐसे हिला के बाहर निकाल दिया, इसको अब उधर रख दिया। अब इसको यहाँ पे लगाना आपने वापस इस जगह में, ये देखिए ये यहाँ पे लग गया। अब इसके ऊपर आपने ये लाग डाल देनी है वापस, ये लाग यहाँ पे ऐसे डाल के ऐसे हल्की सी दबा देनी है। ये देखिए ये लग गई। तो हमने इसको वापस लगाना है, वापस कैसे लगाना है ये देखें, ये इसमें डाल दिया वापस भी ऐसे ही जैसे आपने निकाला था वैसे ही आप इसमें क्लिप पे वापस ऐसे ही लगाना है आपने। ये पहले आपको चेक करना पड़ता है कि गाड़ी आपकी पेट्रोल आगे दे रही है या नहीं दे रही है। उसके बाद
उसके बाद आपने वापस इसके नीचे ये चीज़ वापस लगानी, ये यहाँ पे आएगी, ये चीज़ यहाँ पे आएगी और इसको आपने ऐसे ऐसे रखना है, ऐसे। ये इसको देख लें ताकि ये चीज़ जो ऊपर आए, ये यहाँ पे आएगी, ये देखें ऐसे बिल्कुल आराम से आप इसको दिखा दें। तो इसका ये वाला इसका स्क्रू लगेगा, ये वाले जो जिसमें एक वाशल पड़ी हुई है ये बाहर लगते हैं, ये वाशल के बगैर वाला अंदर लगेगा। आपके पास अगर ये हम सेकेंड हैंड फ्यूल पंप डाल रहे हैं, काबली जिसे बोलते हैं, आपके पास अगर न्यू फ्यूल पंप होगा तो ये चीज़ें उसके साथ भी होंगी। आप ये भी डाल सकते हैं और वो भी लगा सकते हैं, कोई भी लगा सकते हैं। ये आपने क्लिप वापस चढ़ा देना ऊपर, ये देखें ये क्लिप इसके ऊपर वापस चला गया। हमें इसको ये देखें आप फिटिंग होगी, आप इसको वापस फिट करेंगे वापस इसके अंदर। ये देखें अब इसको वापस नीचे फिट आपने ऐसे डालना है इसको नीचे, वापस चला गया। पाइप इस तरफ होने चाहिए, ये देखिए। और वापस इसके हमने ये स्क्रू वापस लगा देने, ये जो पेच है इसके ये हमने वापस लगा दिए। इस तरह के एक पेज कम है स्क्रू, ये हमने इसको वापस लगा दिया। इसमें पेट्रोल है, पेट्रोल है टंकी में। हाँ निकाला तो नहीं है ना, ना। ये देखेंगे ये मुकम्मल हो गया अभी। अब हमने इसको ये पाइप वापस लगा देना, हमें भी थोड़ा फोटो भी कोई नहीं, ये वापस लगा दिया हमने। ये क्लिप आपने वापस चढ़ा दी ऊपर, ये भी वापस चढ़ा दी ऊपर। अब हम इसको चेक करेंगे कि ये पेट्रोल आगे